This program is for discussion purpose only. Business Plus TV or any of our anchor does not bear any responsibility or liability towards the content. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu Alaikum. Nazreen program live wire and focus mein main hoon aapka mezban Dr Athar Ahmed. ناظرین آج ہم جس موضوع پر گفتگو کریں گے کچھ عرصے پہلے ہی ہم نے اسی موضوع پر گفتگو کی تھی اور آج ہم نے جس مہمان کو زحمت دی ہے ہم نے انہی کو دوبارہ زحمت دی ہے کہ ہمارا اس پروگرام کا مقصد ہے کہ جن مسائل کی طرف نشاندہی ہمارے چینل کے ذریعے ہمارے اس پروگرام کے ذریعے کی جا رہی ہے اس کا فالو اپ ہوتا رہے اور اس پہ ایک قسم کا فالو اپ اس طرح سے ہوتا رہے کہ اب تک سیکٹر نے اس پر کیا کام کیا اور ریگولیٹری اتھارٹی نے کیا کام کیا میرے اس مختصر سے اشارے سے آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ آج ہماری گفتگو کا موضوع فارماسیوٹیکل انڈسٹری ان پاکستان ہے اور پاکستان میں تقریباً 700 کمپنیز کام کر رہی ہیں 700 میں سے 25 ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں جو پاکستان میں کام کر رہی ہیں اور 95% یہ ایک بہت اچھی خوش آئند بات ہے کہ 95% آف اور ٹوٹل ریکوائرمنٹ آف فارماسیوٹیکل پروڈکٹس ہمارے پاکستان کی لوکل فارماسیوٹیکل انڈسٹری پوری کرتی ہے اور برآمدات بھی کرتی ہے اور اس نے ماضی میں ایک کانسٹنٹ گروتھ دی ہے لیکن کچھ مسائل ایسے آ گئے ہیں کہ جس کی وجہ سے گروتھ کی وہ رفتار رک گئی ہے رک نہیں گئی ہے تو کم از کم رفتار دھیمی ضرور ہو گئی ہے تو اس سلسلے میں وجوہات جانتے ہیں ہم کہ کیا وجوہات ہیں کہ جس کی وجہ سے دیکھیں لوگ وہی ہیں جو کام کر رہے ہیں یہ ہم الزام نہیں دے سکتے کہ اس سیکٹر کے لوگوں نے کام کرنے کی رفتار ہلکی کر دی اس طرح کا الزام ہم نہیں لگا سکتے وہی لوگ ہیں جن کے زمانے میں اس کی گروتھ بہت زیادہ ہوئی لیکن انہی لوگوں کے کام کرنے سے گروتھ کم ہو گئی ایسے تو ممکن نہیں ہے کچھ ریگولیٹری باڈیز کی خامیاں ہوں گی کچھ کوتاہیاں ہوں گی یا کچھ غلطیاں ہوں گی جس کی وجہ سے یہ سیکٹر میں ابھی کچھ تناؤ کا شکار ہے تو آج ہم گفتگو کریں گے فارماسیوٹیکل سیکٹر کی جانی پہچانی شخصیت ڈاکٹر قیصر وحید صاحب سے ڈاکٹر قیصر وحید صاحب تو کافی جانی پہچانی شخصیت ہیں اس شعبے کی مختلف چینلز پر بھی آپ انہیں دیکھتے رہتے ہیں اور جو نئی بات میں آپ کو ان کے تعارف کے سلسلے میں بتا دوں وہ یہ ہے کہ 1 اکتوبر 2016 سے آپ پاکستان فارماسیوٹیکل مینوفیکچررز ایسوسی ایشن کے چیئرمین کا عہدہ سنبھالیں گے یعنی آج یہ ڈیزگنیٹڈ چیئرمین ہیں تو 1 اکتوبر سے آپ چیئرمین کا عہدہ سنبھالیں گے یعنی کہ پوری فارماسیوٹیکل انڈسٹریز پاکستان کی ترجمانی کریں گے آپ اور رہنمائی فرمائیں گے سر بہت بہت شکریہ آپ نے زحمت ہمارے پروگرام میں ہم نے آپ کو زحمت دی اور ہم بس صرف یہ چاہتے تھے کہ ہم آپ سے ذرا یہ پوچھیں کہ پچھلے پروگرام سے اب تک کیا پیش رفت ہوئی ہے یہ ہم جاننا چاہیں گے تو سر سب سے پہلے تو ایک مسئلہ جو بڑا تھا جو ایک آپ کا سیکٹر کا کوئی نہ بھی ہو تو وہ بھی اس تھوڑی سی ناانصافی کو بھانپ لے گا کہ یہ ناانصافی ہو رہی ہے کہ ایک طرف تو آپ کے جو مینوفیکچرنگ را مٹیریل ہے تو را مٹیریل پر بھی آپ جی ایس ٹی دیتے ہیں اور را مٹیریل پہ جی ایس ٹی دیتے ہیں اور جی ایس ٹی ٹھیک ہے دوسری چیزوں پر بھی ہوتا ہے ٹھیک ہے لیکن جی ایس ٹی ریکور کیا جاتا ہے کاسٹ میں شامل کر کے آپ لوگوں کو جی ایس ٹی تو آپ پہ لاگو ہوتا ہے آپ پہ چارج کیا جاتا ہے لیکن آپ چارج نہیں کر سکتے قیمت میں ملا کر تو یہ کون سی فلسفی ہے دیکھیں پاکستان میں بہت سارے جو فائنینشیل اناملیز ہوتی ہیں بجٹ میں اور چیمبر اور فیڈریشن اس موضوع پہ بات کرتے رہتے ہیں ٹریڈ باڈیز بھی بات کرتی ہیں اچھا پاکستان کی ایک دو کے علاوہ ٹریڈ باڈیز بڑی ویک ہیں جی ہاں سوائے ایک جو ٹیکسٹائل والی ٹریڈ باڈی ہے وہ ذرا کیونکہ ڈراتے بہت ہیں خوف زدہ اور نہیں سر آخر اتنی کماؤ پوت بھی تو ہے نہیں کماؤ پوت تو نہیں ہے اصل مسئلہ یہ ہے کہ ان کے لوگ پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں اور فارما انڈسٹری کے پارلیمنٹ میں اتنے لوگ نہیں ہیں اور اس لیے ہماری آواز نکار خانے میں توتی کی بن جاتی ہے والے معاملہ ہے یہ اتنا بڑا ظلم ہے میں کہتا ہوں اور ہمیشہ سے ظلم ہوتا ہوا آیا ہے فارما کے نکل کے ہماری ہم پہ سیل ٹیکس لاگو ہے ہماری ہر چیز پہ چاہے وہ سروسز ہوں الیکٹریسٹی گیس اچھا لوکل پرچیزز جو ہمیں وینڈر سپلائر دیتے ہیں وہ سیل ٹیکس لگا کے دیتے ہیں اور مجدہ یہ کہ جو ہم پیکنگ مٹیریل اور باقی جو چیزیں لوازمات ہم امپورٹ کرتے ہیں ان کے اوپر 17% کے حساب سے سیل ٹیکس ہے اور جب وقت آتا ہے تو
तो एफबीआर की तरफ से ये कहा जाता है, वहाँ बड़े बड़े बुजुर्ग चमेर बैठे हुए हैं, नौशेरवान आदिल तो नहीं रहा बादशाह, लेकिन अपने बुजुर्ग चमेर छोड़ गया इस मुल्क में, जो बड़े समझदार होते हैं, बड़े अपना विजनरी होते हैं, विजर्ड्स होते हैं, फाइनेंशियल विजर्ड्स होते हैं। तो उन्होंने ये कहा कि आप इसको अपनी कॉस्ट का हिस्सा बना लें, और ये बड़ी एनोमली है। अच्छा, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री ने पिछले 5 साल में लातादाद मीटिंग्स की रेगुलेटर्स के साथ, यानी एफबीआरस के साथ, जिनको मैं फाइनेंशियल विजिट पाकिस्तान के कहता हूँ, और उर्दू में उनको बुजुर्ग जुमेर कह दें, जो भी कह लें, बाहर बड़े समझदार लोग होते हैं, इसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि ऑब्वियसली के नीचे से आते हैं ऊपर तक जाते हैं। तो हमने बड़ी मीटिंग की और बड़ा बर्दाश्त किया, बड़ा समझाया, प्रोग्रामों में बुलाया, मिले, जो भी हम कर सकते थे एज ए इंडस्ट्री, लेकिन वो इस मामले को मानने के लिए तैयार नहीं थे। तो अब इंडस्ट्री के पास एक ही रास्ता रह गया था, वो था कानून का सहारा लेना, जो हक आर्टिकल 18 ने दिया है पाकिस्तान के हर शहरी को, हर कारोबारी को। हमने मुनासिब समझा कि अब आईन से रुजू किया जाए, आईनी इदारों से रुजू किया जाए। तो हमने अदालत से रुजू किया, और अल्हम्दुलिल्लाह के अदालत ने हमारी सुनवाई की और हमें स्टे ग्रांट कर दिया, जो हमारे पैकेजिंग मटेरियल या जो दूसरी चीज़ें इंपोर्ट होती हैं उसके ख़िलाफ़। लेकिन वो स्टे एनकम्पासेस करता है तमाम चीज़ों को, लेकिन अभी तक हमें सर्विसेज सेक्टर ने उसको एक्सेप्ट नहीं किया, जिसमें सर्विसेज सेक्टर में मैं गैस को कहता हूँ, इलेक्ट्रिसिटी को कहता हूँ, वेंडर सप्लायर्स को कहता हूँ। तो अभी तक इस तरह का ये, अब जब तक एफबीआर इसको एक्सेप्ट नहीं करेगा और नोटिफाई नहीं करेगा और हमें रिलीव नहीं देगा, या तो कोर्ट का कोई फैसला आना चाहिए तब ये चीज़। तो इस वक्त कुछ कंपनियों ने, जिनकी बहुत बड़ी इम्पोर्ट है पैकेजिंग मटेरियल वगैरह की, उन्होंने तो स्टे ले लिया है, लेकिन सारी इंडस्ट्री ने अभी नहीं लिया, खौफजदा होती है। आपको पता है कि फार्मा इंडस्ट्री की नकील सरकार के हाथ में बड़ी ज़बरदस्त तरीके से है, बिल्कुल ड्रग एक्ट 1976 की वजह से। तो बहुत, वो कहते हैं पंजाबी में कहते हैं गिची मड़ोड़ना, तो बड़ी आसानी से गिची मड़ोड़ सकते हैं। तो इस वजह से बेचारे फार्मा इंडस्ट्री के लोग हैं, बड़े या नरम मिजाज कह दें या शुरफा कह दें, पढ़े लिखे लोग होते हैं, हाईली क्वालिफाइड लोग होते हैं, तो वो इससे लड़ाई झगड़े से दरा, लेकिन जो बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल इम्पैक्ट आने लगता है तो फिर वो, पहले तो काफ़ी अरसे तक हमने समझाने की कोशिश की, लेकिन जब नहीं समझ आई तो हमने कानून का सहारा लिया और अल्हम्दुलिल्लाह कोर्ट ने हमारी सुनवाई दी। अच्छा सर, ये देखिए, आपको जैसे अभी हमने बात की कि GST लिया जाता है आपसे, लेकिन आपको कॉस्ट में शामिल करने की इजाज़त नहीं है, तो आप लोगों ने अपनी तरफ से फार्मास्यूटिकल प्राइस की कीमतें बढ़ाने की आपको इजाज़त नहीं मिली, तो आपने अपनी प्रॉफिटेबिलिटी को मेंटेन रखने के लिए या और बढ़ाने के लिए कोई, इसमें आपने कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को रिड्यूस करने के लिए कोई तदाबीर इख्तियार की कि अगर वो नहीं इजाज़त दे रहा तो आप अपने तौर पर कुछ करें कि कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन रिड्यूस करें? वो माहिद मुल्क है दुनिया में। अच्छा, हम बहुत सारी चीज़ों में पाकिस्तान में अल्लाह ताला ने बड़े करम किए हैं, पाकिस्तान में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो अब दुनिया में हम नुमाया कर सकते हैं कि दुनिया की 8 बड़ी पीक्स में से 6 पाकिस्तान में हैं, शारे करक्रम है, और व्हाटएवर दुनिया का सबसे बड़ा नहरी निज़ाम है आपाशी का, हम बहुत सारी चीज़ें कह सकते हैं। पाकिस्तान में बहुत बड़ी बड़ी खासियत है, अल्हम्दुलिल्लाह इज़ अ ग्रेट कंट्री टू लिव इन, और कुछ और भी बातें हैं। दुनिया का वाहिद मुल्क है जहाँ एक जो टॉफ़ी होती है उससे सस्ती दवा मिलती है पाकिस्तान में, जान अच्छा। बचाने वाली। मैं एक दवा का जिक्र करना चाहूँगा कि जो डायबिटीज़ यानी शुगर के मरीज़ दवा, बुनियादी दवा जो खाते हैं उसको ग्लूकोफेज मेटफॉर्मिन कहते हैं, मेटफॉर्मिन दवा का जूस है, वो 50 रुपए की 100 गोलियां मिलती है, बाकी 500 मिलीग्राम की जो गोलियां हैं, 100 गोलियों का 50 पैसे की 100 गोलियों का जो डब्बा है वो 50 रुपए का मिलता है। आप अंदाज़ा लगाएं कि दुनिया में नोवेयर इन द वर्ल्ड इस तरह की चीज़ें होती हो कि टॉफ़ी या शाही सुपारी से और पान से सस्ती दवा मिले आपको। सही पर अच्छा, जब ये बातें हम करते हैं रेगुलेटर्स के साथ, मिनिस्ट्री ऑफ नेशनल हेल्थ रेगुलेशन जो हमारी कंट्रोलिंग मिनिस्ट्री है, तो ऑब्वियसली वहाँ जो इतने भी लोग बैठे हुए हैं, चाहे वो मिनिस्टर साहब हैं, चाहे वो सेक्रेटरी साहब हैं, बहुत अच्छे लोग हैं, बड़े नेक, बड़े ईमानदार, अल्हम्दुलिल्लाह इस बात में कोई शक व शुबा नहीं है, लेकिन कुछ ज़रूरत से ज़्यादा ईमानदार है। वो सिर्फ ये कहते हैं कि दुनिया में ईमानदारी सब कुछ है, काम ना करो
इससे कोई ताल्लुक नहीं है। अच्छा, डिलीवरी इज नॉट पार्ट ऑफ ईमान। अच्छा, पैसे नहीं लेने, लेकिन हमने ईमानदार, हम जरूर बड़े ईमानदार लोग हैं, इसमें कोई शक नहीं है। और मैं उनके सबके सामने भी कहता हूँ माशाल्लाह के करप्शन नहीं है वो, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन काम तो फिर काम की रफ्तार स्लो है, ज़रा मसला होगा। तो वो उस वजह से उनको हमने समझाने की कोशिश की कि भाई ये पाकिस्तान में, तो वो कहते हैं कि यार हमारे पीछे मीडिया पड़ जाता है, हमारे पीछे पार्लियामेंट की स्टैंडिंग कमेटी, सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी और फलाने की, और फिर कोर्ट्स के मसले मसाइल आ जाते हैं। बट दैट्स ब्यूरोक्रेसी इज़ फॉर, उसने डिफेंड करना है व्हाट इज़ द राइट डिसीजन। आप ये देखें कि अवाम को आज बहुत सारी दवाइयाँ नहीं मिल रही, रेगुलेटर बैठ के मीडिया पर कह रहे हैं कि दवाइयाँ मिल रही हैं। बहरहाल वो उनका एक ओपिनियन ज़रूर हो सकता है, लेकिन सच्चाई नहीं हो सकती। सच्चाई नहीं है, ओपिनियन ज़रूर है उनका। और एक पढ़े लिखे शहरी की हैसियत से मेरा फ़र्ज़ है कि हर एक के ओपिनियन की मैं रिस्पेक्ट करूँ, मैं उनकी उनके ओपिनियन की रिस्पेक्ट करता हूँ, बट जब बात सच्चाई की आती है तो ये सच नहीं है। पाकिस्तान में बहुत सारी अद्वियात जिसमें इंडस्ट्री भी कसूरवार है और रेगुलेटर भी कसूरवार है और सरकार भी कसूरवार है, ये तीनों लोग कसूरवार हैं, जो पाकिस्तान के एक शहरी को जो उसका हक है 18 आर्टिकल 18 के तहत कि सेहत देना इस कौम के हुक्मरानों का फर्ज, स्टेट का फ़र्ज़ है कि सेहत का ख्याल रखना। लेकिन आप ये देखें कि अस्पतालों में चले जाएँ, सरकारी या तो प्राइवेट अस्पतालों में मच्छी मंडी बनी हुई है, और सरकारी अस्पतालों में अभी कल ही की बात थी, मैं एक प्रोफेसर साहब से लाहौर में मिला तो उन्होंने बताया कि लाहौर के एक बहुत बड़े अस्पताल में एक एक बेड पर 3-3 मरीज़ पड़े हुए हैं, और वहाँ के जो खादिम आला साहब हैं वो ऐलान करते हैं कि पाकिस्तान में सेहत के ऊपर हम इतना बजट खर्च कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, लेकिन रियलिटी वही मैं कहता हूँ कि ये लोग, इनके ओपिनियन ज़रूर हैं लेकिन इसमें सच्चाई कहीं नहीं है, क्योंकि ग्राउंड रियलिटी से इनका कोई ताल्लुक नहीं है, इनसे ग्राउंड रियलिटी से वो अस्पताल जो है। सर, क्या रीज़न है ये एक तवील अरसे से आपके सेक्टर की और आपकी रेगुलेटरी अथॉरिटी मिनिस्ट्री ऑफ नेशनल हेल्थ रेगुलेशन और ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान एक टसल चली है जो कि ख़त्म होने का नाम नहीं? देखें, मैं एक बात बताऊं, ये नाबालिग बच्चा है, 4 साल हुए हैं अभी, तो बहुत सारी बातें नहीं समझ पा रही है, चाहिए मिनिस्ट्री ऑफ नेशनल हेल्थ रेगुलेशन, ये भी नाबालिग बच्चा है, और ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी जो इसका बगल बच्चा है वो भी नाबालिग है। बिल्कुल बिल्कुल, बलोगत तक पहुँचने में इंडस्ट्री बालिग है, इंडस्ट्री को 60 साल हो गए, 60 साल हो गए, इंडस्ट्री तो बालिग है, समझदार है, यानी वो जिसको माजरत के साथ 60 साल की उम्र में वैयान लेकिन इंडस्ट्री तो बहुत मैच्योर है, जब भी तो सस्टेन कर रही है। अगर प्रॉब्लम ये हो गया कि एक तरफ बहुत सारे बालिग लोग हैं और एक तरफ बिल्कुल सब नाबालिग हैं, बच्चे ज़हनी तौर पे अभी उनकी वो बलोगत नहीं आई, कारोबारी मामलात, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के मसाइल को समझने की, जब उनको मैच्योरिटी आते चीज़ों को देखते हुए समझते हुए बड़ा टाइम लगेगा। और मुझे डर यह है कि ये जो गैप है, ये तजाद जो है, एक तरफ बहुत सारी इंडस्ट्री मैच्योर इंडस्ट्री है और एक तरफ रेगुलेटर हैं जो मिनिस्ट्री है, वो अभी समझ के उस मेयार पे नहीं पहुंची जिस पे इंडस्ट्री खड़ी है, तो दोनों के दरमियान में तजाद जो है समझाने का, वो कहीं अवाम का नुकसान ना हो जाए, गरीब मरीज़ का नुकसान ना हो जाए, एक इंसान का नुकसान ना हो जाए, उसको जो दवा मिलनी चाहिए वो दवा उसको इतनी महंगी मिले, क्योंकि जब दवाइयाँ इम्पोर्ट होंगी पाकिस्तान की इंडस्ट्री बंद हो जाएगी, तो जो एक दवा इस वक्त 50 पैसे की मिल रही है वो दवा उसको 100 रुपए की मिलेगी, और उस वक्त वो अफोर्ड नहीं कर सकेगा। बिल्कुल, उस वक्त क्या होगा ये देखें, ये कौन जिम्मेदार होगा इसका? ऑब्वियसली ये जितने लोग इस वक्त बैठे हैं ये रिटायर हो चुके होंगे, ये तस्वीर पकड़ के मस्जिदों का रास्ता पकड़ा हुआ होगा इन्होंने, लेकिन क्या इनको यकीन है कि इनकी पकड़ नहीं होगी गलत फैसलों की वजह से? बिल्कुल, पकड़ तो होगी सर, पकड़ तो होगी, क्या पकड़ नहीं होगी इनके गलत फैसलों नहीं, की वजह से? देर है, देर नहीं। अच्छा सर, मुझे ये बताइए आप कि जब हम यही कीमतों की बात कर रहे हैं, इसलिए कि सबसे बड़ा मसला आजकल यही है, सबसे बड़ा मसला यही है, तो अगर ये, जैसे मैंने अभी एक पिछला आपसे सवाल किया था कि आप लोग कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को रिड्यूस करने के लिए आप लोगों ने अपने तौर पर क्या किया, अगर मैंने ये सवाल किया, अगर इससे आगे बढ़े हम, इससे आगे बढ़ें, तो आप लोग क्यों हेसिटेंट हैं कि अगर आपसे ये कहा जाए कि कॉस्ट ऑडिट कराया जाए ताकि पता चल जाए मे बी कि आपकी कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस कितनी है? कॉस्ट जो पाकिस्तान जो दवा बनाने का जो प्रोसेस है ना,
इसमें बेताशा इंटेंजिबल्स हैं। क्या क्या? बहुत सारे इंटेंजिबल्स हैं। सबसे पहले तो वेरिएंस इतना है कि आपके लोगों के जो आप एजुकेटेड लोग लेते हैं उनकी तनख्वाहों में बेताशा मुख्तलिफ लोग हैं, उनकी मुख्तलिफ तनख्वाहें हैं, किसी की इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन कुछ है, किसी की गैस कुछ है, किसी की लेबर कुछ है, इतने सारे तादाद होते हैं, उसकी कॉस्ट का वेरिएशन निकालना, फिर ये हो जाएगा, एनामोली आ जाएगी। एक ही दवा की 10 कीमतें मुकर्रर हो जाएंगी और मार्केट में लोग कहेंगे यार ये क्या, ये दवा क्या अच्छी नहीं है, तो वो तादाद आ जाएगा बहुत ज़्यादा लेवल उसके क्योंकि तो GMP की वजह से हमें कुछ चीज़ें मस्ट हैं, हमारी जो गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस हैं उनकी वजह से हमें कुछ चीज़ें मस्ट होती हैं कि हमने एक ऐसा माहौल दवा बनाते हुए देना होता है जिसकी वजह से दवा में कंटेमिनेशन ना हो, वो एनवायरनमेंट आपने मेंटेन करना है, वो हमने मेंटेन करनी है और उसकी एक कॉस्ट है जी। और उसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा है। कई दफ़ा ये होता है कि दवा का जो मटीरियल होता है 1 रुपए अगर का मटीरियल होता है तो जो उसके बनाने के अखराज आते हैं वो 10 से 15 रुपए भी हो सकते हैं और 100 रुपए भी हो सकते हैं और इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं दवा बनाते हुए, क्योंकि कई दफ़ा को ऐसे प्रोसेसेस इन्वॉल्व हो जाते हैं जिनकी कॉस्ट, फिर टेस्टिंग है। दवा जब हम डिस्पेंस करते हैं मटीरियल वहाँ से लेके दवा गोली बनने, कोटिंग तक, इंजेक्शन बनने तक हर लेवल पर टेस्टिंग होती है और टेस्टिंग मटीरियल और क्वालिटी कंट्रोल के जो इक्विपमेंट्स हैं और उनका जो काम करने का तरीका है वो इतना एक्सपेंसिव है कि ये पार्ट ऑफ कॉस्ट बनाना इसके लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो ये वेरियंस है, इसलिए इंटेंजिबल मैंने कहा, इंटेंजिबल बहुत ज़्यादा है। वो एक अभी तक मेरे ख्याल में कोई अकाउंटिंग का इंस्ट्रूमेंट ऐसा इजाद नहीं हुआ जो ये कहते हैं। एक साहब हैं ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी में जो ये साहब थे वो किसी फार्मा इंडस्ट्री में काम भी कर चुके हैं, तो वो उनका ये है कि मुझे ये इसकी कॉस्टिंग आती है। मैं उनको चैलेंज करता हूँ कि आप किसी जो इंडिपेंडेंट कॉस्टिंग कंपनियाँ हैं, अकाउंटिंग की कंपनियाँ, उनके सामने बैठ के नहीं सर, और भी तो बड़े इदारे हैं, ICAP है, इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स ऑफ पाकिस्तान, और ICMA इंस्टीट्यूट ऑफ कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट्स, हम डिबेट करने के लिए तैयार हैं। आप हमें एक इंस्ट्रूमेंट दे दीजिए जी, हमें अकाउंटिंग का इंस्ट्रूमेंट दे दीजिए, हम देखने के लिए देखें। SECP ने आज से कोई 2 साल पहले इस पर काम किया कि हम जी इनका करें, लेकिन अल्टीमेटली फिर क्या हुआ, नहीं हो सका। इस कोई कंपनी छोटी है, कोई बड़ी है, किसी के कुछ हैं, किसी के कुछ मामलात हैं, किसी के पास एक्सपोर्ट का बिजनेस है, कोई सिर्फ सरकारी अस्पतालों में माल देते हैं, कोई सिर्फ इम्पोर्ट कर रहा है, कोई इम्पोर्ट कर रहा है मटीरियल, कोई लोकल ख़रीद रहा है, इतने वेरियंस हैं कि कितना बड़ा आप अकाउंटिंग का एक वो बनाएंगे कि जिसकी वजह से ये सारी चीज़ों को आप कॉस्टिंग में ला सकेंगे, फिर कंपैरेटिव स्टडीज़ कहाँ करेंगे और क्यों करेंगे। तो उसके लिए ये है कि आप जो सबसे आसान जो कैपिटल मार्केट ने दुनिया में दिया और जिसकी वजह से दुनिया में तरक्की हुई और इंसान का लिविंग स्टैंडर्ड बढ़ा, आप ये देखें कि वेस्ट का लिविंग स्टैंडर्ड कैसे बढ़ा, हमें वो देखना चाहिए ना। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने कैपिटल मार्केट की प्रैक्टिसेस को अडेप्ट किया कि भाई आप फ्री ट्रेड, फ्री मार्केट इकोनॉमी की तरफ जाएं, मार्केट फोर्सेस खुद ही तायुन करेंगी कि इस चीज़ की कीमत क्या है, क्योंकि सप्लाई बढ़ेगी खुद ही खुद मार्केट की जो डिमांड होगी और उसके दरमियान जो वेरियंस होगा वो प्राइस मैकेनिज्म को तय करेगी। तो आप कंट्रोल नहीं कर सकते, जहाँ कंट्रोल आता है वहाँ फसाद आता है। मैं कंट्रोल और फसाद को एक ही पैमाने में तोलता हूँ, जितना कंट्रोल बढ़ता जाएगा उतना फसाद बढ़ता चला जाएगा। फसाद आप करप्शन उसको कह दें, मिसमैनेजमेंट कह दें, अनार्की कह दें, तो जितना आप कंट्रोल डालेंगे किसी चीज़ में उतना ये फसाद, अनार्की और तजाद बढ़ते चले जाएंगे। बड़ी सिंपल सी ये एक लॉजिक है। ठीक है डॉक्टर खैसर भाई साहब, आपसे बातचीत का हमारा सिलसिला जारी रहेगा। हमारे पास और भी कुछ सवाल थे जो हम आपसे पूछना चाहेंगे, यहाँ पर वक्त हुआ एक मुख्तसर से ब्रेक का। नाज़रीन आप सुन रहे हैं बातचीत डॉक्टर कैसर वहीद की फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के सिलसिले में, हम अपनी गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे, यहाँ लेते हैं एक मुख्तसर सा ब्रेक। नाज़रीन प्रोग्राम लाइव आर इन फोकस में दोबारा खुश आमदेद, हम अपनी बातचीत का सिलसिला डॉक्टर कैसर वहीद से वहीं से शुरू करेंगे जहाँ से हमारा सिलसिला मुनख़त्ते हुआ था। डॉक्टर साहब एक चीज़ हम नोट कर रहे हैं, आज से 20 साल पहले भी, 10 साल पहले भी, 5 साल पहले भी और आज इस प्रोग्राम की तैयारी के सिलसिले में भी, हमने जो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री पर नज़र डाली
तो हमें अपनी एक्सपोर्ट डेस्टिनेशंस वही नज़र आई हैं, उनमें कोई इजाफा नहीं हुआ। कमी ज़रूर हुई है लेकिन इजाफा नहीं हुआ कि हमारे पास चंद मखसूस साउथ एशियन कंट्रीज़ हैं और अफ्रीकन कंट्रीज़ हैं जहाँ हमारे फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स एक्सपोर्ट की जाती हैं। तो क्या नई मंडियाँ तलाश आप लोगों ने नहीं की, या ये भी कोई एक रेगुलेटरी बॉडी की तरफ से कोई रुकावट है? देखें, इंटरनेशनल ना कंप्लायंस लेवल बढ़ गया, ICH गाइडलाइन आ गई हैं, इंटरनेशनल जो है हार्मोनाइजेशन का कोड आ गया है, पिक्स आ गया, फार्मास्यूटिकल इंस्पेक्शन कमीशंस आ गए हैं जिसमें उन्होंने हार्मोनाइज कर दिया है स्टैंडर्ड ऑफ इंस्पेक्शन ऑफ द फार्मास्यूटिकल कंपनीज। पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली अभी तक हम जो हैं पिक्स क्वालिफाई नहीं हो कर पा रहे, क्योंकि कोई मुल्क अभी आ नहीं रहा, सिक्योरिटी अलर्ट्स हैं, उनकी इंस्पेक्शन टीमें नहीं आ रही। एक मुल्क जहाँ बहुत ज़्यादा हमारी दवाइयाँ जाती थी, साउथ एशिया का आप कह रहे हैं, वहाँ उन्होंने पाकिस्तान का अलर्ट लेवल 1 किया हुआ है, तो अपने इंस्पेक्टर्स को पाकिस्तान आने की इजाज़त नहीं दे रहे। नाइजेरियंस अगर पाकिस्तान में इंस्पेक्शन करने आते हैं या कोई अफ्रीकन मुल्क आता है तो वहाँ हमारे जो एयरपोर्ट में इदारे हैं वो उनको इतना तंग करते हैं, इतना तंग करते हैं जिसकी वजह से वो पाकिस्तान आने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि वो हर अफ्रीकन को ये समझते हैं कि शायद ये दो नंबर काम करने पाकिस्तान नारकोटिक ला रहा है या ले जाएगा, व्हाटएवर। तो हमें बड़ी प्रॉब्लम्स हैं जो हमने हाईलाइट भी की हैं मिनिस्टर ऑफ कॉमर्स से कि भाई इस मामले को ज़रा देखा जाए कि भाई जो हमारे इंस्पेक्टर्स आते हैं ख़ासतौर पे अफ्रीकन कंट्रीज से, तो उसकी वजह से काफ़ी हमें प्रॉब्लम फेस हो रही। दूसरी बड़ी सबसे बड़ी बात जो हो गई कि जब से ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी बनी है और हम उनको कहते आ रहे हैं कि फार्मास्यूटिकल एक्सपोर्ट के लिए आप एक अदर अलग चीज़ बनाएं, हमारे पड़ोसी मुल्क ने जिसे आजकल हम अल्लाह माफ़ करे जंग ना हो कि तैयारी तो पूरी जा रही है, इरादे पता नहीं हैं कि नहीं है बालक, तो वहाँ उन्होंने फार्मास्यूटिकल डेवलपमेंट काउंसिल बनाई, फार्मा एक्सेल बनाई, बहुत सारी चीज़ें बनाई। इसी वजह से आज ये देखें कि 15 अरब से 25 अरब डॉलर जाने की बातें कर रहे हैं और पाकिस्तान में हम 350 मिलियन डॉलर की जो एक्सपोर्ट करते थे अब 200 मिलियन पे आ गए हैं, मतलब नेगेटिव एक्सपोर्ट हो रही है। उसकी रीज़न यही है कि इसकी तरफ तवज्जो नहीं देना चाह रहे, वो देना नहीं चाह रहे, बातें बहुत करते हैं इसमें कोई शक नहीं। मैंने खुद खुदा बिला मुबालगा कोई 100-150 मीटिंग्स अटेंड की होंगी सिर्फ एक्सपोर्ट के ऊपर, फार्मास्यूटिकल एक्सपोर्ट के ऊपर, रेगुलेटर के साथ, कॉमर्स मिनिस्ट्री के साथ। आउटपुट क्या निकल रहा है? जीरो, बल्कि और ख़राबी आ जाती है। अच्छा, तो अगर इसका मतलब है कि खराबी को रोकना हो तो मीटिंग्स को रोक दें। अब रोक दिया मेरे ख्याल में, अब हमने बात करनी छोड़ दी है, बजंग आमद बतंग आमद वाली बात है कि अब क्या करें। अब मुल्क है, मैंने बताया ना कि नेक बहुत लोग हैं, बहुत नेक लोग हैं लेकिन काम नहीं करना चाहते, हिम्मत नहीं है, डर है कि हमारे पीछे FIA ना लग जाए, हमारे पीछे NAB ना लग जाए। अच्छा, इंसान काम करता है, गलतियाँ ज़रूर होती हैं, अकल कुल कोई भी नहीं है, सिर्फ खुदा बारी ताला है, कोई भी नहीं है, लेकिन अगर हम डरेंगे और डिलीवर नहीं करेंगे इस बात से कि अगर हम ये काम करेंगे तो हमारे पीछे NAB आ जाएगी, ये काम करेंगे FIA आ जाएगी, ये काम करेंगे तो सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी खड़ी हो जाएगी, तो वो करेंगे तो नेशनल असम्बली खड़ी होगी, तो वो करेंगे तो कोर्ट आए, तो इस खौफ से बेहतर ये है कि आप वो जॉब छोड़ दें। तो फिर कौन करेगा? मस्जिद आबाद करें जाके, मस्जिद है तो हर सेक्टर को आबाद करनी है ना सर, इसके लिए कोई सेक्टर तो नहीं है जिसने कलमा पढ़ा है वो मस्जिद आबाद करना। यहाँ तो दिलेर लोग जो कॉन्सिक्वेंसेस, अगर उनका ज़मीर मुतमईन है कि वो काम सही कर रहे हैं और इस खौफ से वो काम नहीं कर रहे कि हम ये काम करेंगे तो ये होगा, तो उनको बेहतर ये जॉब, ये काम उनके लिए नहीं है। देखिए, पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी ने इस मुल्क के लिए बहुत कुछ किया, बहुत अच्छा किया, बहुत अच्छा किया, इसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि हुकूमतें आती जाती हैं, ब्यूरोक्रेसी हमेशा वहाँ रहती है, 30 साल उनका एक जॉब का पीरियड होता है, वो असिस्टेंट कमिश्नर से या जो भी उनका जूनियर तरीन 18-17 ग्रेड से शुरू करके 22 तक पहुंचते हैं, तो उनको सारे फैसेट ऑफ ब्यूरोक्रेसी एंड गवर्नेंस पता लग जाती है, तो वो बड़े अच्छे फैसले भी करते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली क्योंकि हमारी मिनिस्ट्री अभी नाबालिग है तो शायद कुछ अरसे में कोई 25-30 साल में ये भी बालिग हो जाए, उनको भी समझ आने लगे। एक्सपोर्ट में जब तक इन्होंने ये तय नहीं किया कि फार्मास्यूटिकल एक्सपोर्ट के हवाले से वो 1 रुपया किसी डॉक्यूमेंट का नहीं लेंगे और फ्री ऑफ कॉस्ट तमाम सर्विसेज 24 आवर में डिलीवर करेंगे, मुझे अल्लाह से पूरी उम्मीद है कि पाकिस्तान की एक्सपोर्ट विद इन 4 ईयर्स 1 बिलियन डॉलर करना कोई बड़ा मसला नहीं। इस वक्त क्या है, हमारे डॉक्यूमेंट लेने में
कभी एक साल भी लग सकता है, कभी दो साल भी लग सकते हैं, और फीस एग्जॉर्बिटेंट है। जो डॉक्यूमेंट हम सरकार से लेना चाहते हैं या ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी लेना चाहते हैं एक्सपोर्ट के, उनकी फ़ी इतनी ज़्यादा बढ़ा दी गई है और डुप्लीकेशन ऑफ फ़ी कर दी गई है, यानी एक ही काम के तीन तीन मुख्तलिफ लेवल पे पैसे लेते हैं और बेसाशा पैसे लेते हैं, यानी लाख लाख रुपये भी लेते हैं और मानने के लिए भी तैयार नहीं है। और मैं जब उनसे पूछता हूँ यार ये जो आप फ़ी ले रहे हैं इसका मुझे SRO दिखाएं, तो कहते हैं ये जो एक लाइन लिखी हुई है ना अदर्स, इसमें वो है। अच्छा अदर्स की क्या डेफिनेशन है? कोई नहीं है, कोई नहीं है, वो अदर्स में वो फी लगा दी है। सर फीस एक आपकी और भी तो ली जाती है कि 1% ऑफ ग्रॉस प्रॉफिट टुवर्ड्स रिसर्च एंड डेवलपमेंट, वो गुंडा टैक्स है, वो बदमाश लगता तो ऐसे ही है। हाँ वो CRF के नाम पे अरबों रुपए सन 76 से ले चुकी है सरकार और उसके खाते का कोई जवाब देने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन अब हम ज़हनी तौर पर तैयार हो गए, अब हम मेरा जो जब मैं चेयरमैन बनूंगा 1 अक्टूबर से इंशाल्लाह, तो पहला जो मेरा असाइनमेंट होगा वो CRF को चैलेंज करना। मुझे जिस लेवल पे जाना पड़ेगा मैं इसको ख़त्म कराऊंगा इंशाल्लाह, कोशिश मेरी पूरी होगी, बाकी अल्लाह ताला मुझे हिम्मत दे, इस्तकामत दे और मैं इसको ख़त्म करा ना, एक ये वाला मसला तो सिर्फ एक फार्मास्यूटिकल सेक्टर के साथ नहीं है, टेक्सटाइल और दूसरे सारे एक्सपोर्टर्स के साथ है कि आखिर EMDF और EDF की मद में पैसे लिया जाता है और एक्सपोर्टर्स का उनको एक्सपोर्ट डेवलपमेंट फंड जो है ना जी वो उनको सपोर्ट करता है लेकिन फार्मा को नहीं करता। लेकिन सर इसमें एक फंड इसमें जो होता है वो रिफंड की जो डिले है, तो अब कुछ चेक मिलना शुरू हुए हैं 3 साल के बाद एक्सपोर्टर्स को रिफंड, तो ये इसमें आपका सेक्टर भी तो बराबर का शरीक है ना, आपका सेक्टर भी मुतासरीन में बराबर का शामिल है। देखिए हम ये जो टैक्स के मसाइल हैं, टैक्स का रिफंड है, चाहे वो इनकम टैक्स हो चाहे वो सेल टैक्स का रिफंड हो, आप कभी सरकार को कोई पैसे जमा करा के वापस लेने की कोशिश करें। सर इसमें एक भी तो इंफ्रास्ट्रक्चर में भी तो प्रॉब्लम है। दुनिया के एक मुल्क की मिसाल दूँ, डेवलप कंट्रीज ने तरक्की क्यों की है? क्योंकि उनके लिए कि अगर उनसे कोई गलती हो जाए तो उसको वो 24 आवर में करेक्ट करते हैं। जी मैं एक मुल्क में गया कि कोई फीस मुझसे ज़्यादा ले ली गई उन्होंने, आप यकीन करें कि 24 घंटे में उनका खत आया रिग्रेट का, साथ उसमें चेक लगा हुआ था रिफंड का जो भी वो उन्होंने अमाउंट ज़्यादा एक्सेस चार्ज की थी, और साथ में एक टेलीफोन आया कि भाई सॉरी वी हैव डन समथिंग रॉन्ग, देयर वाज एन एरर इन द कंप्यूटर, दिस एंड दैट, वी आर सॉरी। तो ये दुनिया के मुल्क इस तरह तरक्की करते हैं, यहाँ अगर आपसे कोई ज़्यादा ले ले तो वो तो सरकार के ख़जाने में गया ना वो। सर इसमें एक इंफ्रास्ट्रक्चर का प्रॉब्लम है कि ये एक्सपोर्टर से पैसे लेती है वजारत तिजारत, रिफंड का जब बात होती है तो कहते हैं कि ये अब ये वजारत ख़जाना के पास काम है, ये रिफंड वो करेंगे और हमारा काम है उनसे फॉलोअप करना, देना उनका काम है, अगर वो नहीं देते, यानी उनका कहना यह लफ्ज़ ये होता है कि चेकबुक वजारत ख़जाना के पास है, कलेक्टर्स ये हैं, तो भाई जो पैसा जिसको दे रहा है उसी से लेगा, कह रहे कि लेना उससे है, तो ये ज्यादती नहीं है। देखिए मैं एक बात बताऊँ ना कि कुछ कानून पाकिस्तान में ऐसे हैं, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनकी वजह से जो पाकिस्तान की अब इस वक्त एक्सपोर्ट आपको पता है कि ड्विंडल कर रही हैं, इकॉनमी सिर्फ इसलिए सही हुई कि आसमान से मनोसलवा आ गया, पेट्रोल की कीमतें कम हो गई जिसकी वजह से आपकी क्योंकि बैलेंस, बस यही तो बात है जिसपे कि अल्लाह ताला पर ईमान और पुख्ता हो जाता है, तो वो ये है कोई तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है। आप ये देखें कि हर दूसरे तीसरे दिन आप कर्ज़ा लेने की बातें कर रहे हैं, आप फिर $750 मिलियन लेने की बातें कर रहे हैं कर्जे की सूरत में, तो ये जो चीज़ें हैं क्यों बैलेंस ऑफ पेमेंट अब आपका ख़राब हो रहा है क्योंकि आपकी एक्सपोर्ट डिविडेंड कर रही हैं। दूसरा जब ये हमारे एक्सपेक्ट्रिएट्स जो हैं पेट्रोल की कीमतें गिर गई तो अब वहाँ उनको तनख्वाहें देने के लिए पैसे नहीं है, तो जब ये पाकिस्तान का 20 से 25 लाख एक्सपेक्ट्रिएट जो अरब मुल्कों में रह रहा है ये वापस आना शुरू हुआ तो उस वक्त पाकिस्तान की इकोनॉमी का क्या होगा? बस सर अल्लाह ताला उसके लिए भी कोई ना कोई चीज़ तैयार रखेगा इंशाल्लाह। लेकिन काम तो प्लानर का है ना, यस, इन चीज़ों को देखना, बिल्कुल इनके लिए बात करना। वो असल में हमारे यहाँ जो एक मैं फिर बात करूँगा, मैं मिसाल देता हूँ हमेशा डेवलपिंग कंट्री की, वजह यह कि उन्होंने तरक्की की है, तो अंग्रेजी में कहावत है देर इज़ नो हार्म इन रिपीटिंग द सक्सेस, देर इज़ नो हार्म इन रिपीटिंग द सक्सेस। तो जब आपने उनको देखना है तो उन्होंने थिंक टैंक बनाए हुए हैं, हर चीज़ का उनका थिंक टैंक है, वो डिबेट करता है डिस्कशन करता है और पॉलिसी मेकर सरकारी पॉलिसी मेकर उनकी बातों को अहमियत देते हैं और पॉलिसी का हिस्सा बनाते हैं। पाकिस्तान में अभी तक हमने मुख्तलिफ शोबों में थिंक टैंक नहीं बनाए जी, सब और उनकी डिबेट भी बड़ी
फिल्मिकल होती है, मैंने कई पॉलिसी इंस्टीट्यूट्स में जाके डिस्कशन सुनी है, तो वो बात में उनकी गहराई नहीं होती। अच्छा सर, अब ये बताइए, अब हम आपके सेक्टर की बात करते हैं, गवर्नमेंट के सारे किए किराए को छोड़ दें आप, कि अब आप ये मुझे बताइए कि आप लोग किस हद तक मुतमिन है कि ये जो हमारे यहाँ एक आप लोगों की ज़बान में कहते हैं कि GMP के गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रोसीजर या प्रोसेस कहते हैं, इसे क्या कहते हैं ये, कि ये पूरी तरह से अडॉप्ट किया जाता है यहाँ पर, जिसे टेक्सटाइल की लैंग्वेज में कहते हैं कि BMR करना, बैलेंसिंग मॉडर्नाइजेशन एंड रिप्लेसमेंट्स, तो ये गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस में आप लोग किस हद तक कामयाब हैं? BMR तो फार्मा इंडस्ट्री में सबसे ज़्यादा होता है, क्योंकि हमारी मशीनें जैसे ही फार्माकोपिया में कोई नई चीज़ आती है, फार्माकोपिया अमेरिका का वो USP भी है, यूनाइटेड स्टेट फार्माकोपिया भी है, ब्रिटिश फार्माकोपिया भी है, उसके अंदर अगर टेस्टिंग मेथड के तरीके बदल जाए, कोई नया इंस्ट्रूमेंट इंट्रोड्यूस हो जाए, तो वो आपको लेना पड़ता है, आपको पुराना इंस्ट्रूमेंट रिडंडेंट करना पड़ता है। तो हमारे यहाँ बैलेंसिंग एंड मॉडर्नाइजेशन तो बेताशा होती है, और कभी कभी दो दो तीन तीन साल में हो जाती है। HVAC आपको बदलने पड़ते हैं, एयर हैंडलिंग यूनिट बदलने पड़ते हैं, क्योंकि बार वो अपनी जगह है। लेकिन GMP जो एक चीज़ है ना, वो तो पार्ट एंड पार्सल ऑफ फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री है, उसके बगैर तो आप दवाई बना ही नहीं सकते, क्योंकि दैट इज़ द स्टैंडर्ड वेयर वी यू हैव टू मेक अ मेडिसन। GMP क्या चीज़ है? सबसे पहले आपने कुछ असूल जवाब कहने हैं कि हमारे यहाँ जो क्लीन सफाई का निज़ाम है वो बेहतरीन होना चाहिए, बेहतर नहीं, बिल्कुल बेहतरीन, बेहतर नहीं, बेहतरीन, नो कॉम्प्रोमाइज। लोगों की हाइजीन, जो काम करने वाले लोग हैं वो किसी बीमारी में मुबतला ना हो, उनको कफिंग ना हो, कोई कंजेनिटल डिजीज, कोई किसी, उनका ये GMP। फिर आपके अंदर की एनवायरनमेंट जो है, जिसमें हवा आ रही है, वो ऑलमोस्ट 90% प्योर हो, यानी उसके अंदर कोई कंटेमिनेशन ना हो, बाहर की चीज़ें ना हो, धूल धप्पा ना हो, जो भी है, तो ये चीज़ें। दूसरे, आपके स्टाफ क्वालिफाइड हो दवा बनाने वाला, एक उसका मिनिमम रिक्वायरमेंट है कि जो दवा बनाने का निगरान है उसकी 10 साल कम से कम एक्सपीरियंस होना चाहिए, क्वालिटी कंट्रोल वाले का 10 साल एक्सपीरियंस होने चाहिए, क्वालिटी एश्योरेंस वाले का 10 साल एक्सपीरियंस होना चाहिए, वो दवा बनाने के लिए क्वालिफाइड है, तो ये GMP की रिक्वायरमेंट है। ठीक है सर, एक चीज़ अगर मैं आपसे पूछूँ, गो के नॉट डायरेक्टली रिलेटेड टू फार्मास्यूटिकल सेक्टर, लेकिन एक सेक्टर पाकिस्तान में ऐसा आ रहा है जिसकी वजह से सारे सेक्टर्स जो है एक नज़र जमाए बैठे हैं कि इससे हमारे सेक्टर को भी फ़ायदा होगा, गो के डायरेक्टली कोई फार्मास्यूटिकल सेक्टर से ताल्लुक नहीं है, यानी मेरी तरफ से आप इन अल्फाज से आप इशारा समझ गए होंगे कि मैं बात कर रहा हूँ CPEC, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर। तो आप अपने सेक्टर को क्या फ़ायदा देखते हैं इससे? हम कोई फ़ायदा नहीं देख रहे, हम नुकसान देख रहे हैं। अच्छा, क्या इंडस्ट्रीज आर फियरफुल? अच्छा, रीज़न बींग के देखें, चाइना की इकोनॉमीज ऑफ स्केल्स आर वेरी डिफरेंट देन पाकिस्तान, जी इसमें कोई शक नहीं है। अच्छा, इस वक्त हमारे ताकत के जितने इदारे हैं, जहाँ से ताकत के शरशरफ में पाकिस्तान में, वो सब इस चीज़ को प्रमोट करना चाहते हैं, प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, और इसको चाहते हैं कि पनपे। तो हमें डर यह है कि चाइनीज़ कंपनियाँ पाकिस्तान में एक्सपोर्ट करना शुरू कर देंगी चाइना से, जिसकी वजह उनका इकोनॉमिक स्केल डिफरेंट है। मैंने बताया वहाँ हम जो दवा बनाने में हमारा अगर 10 रुपये खर्चा आता है तो उनके 8 आने आता है, बिल्कुल। क्योंकि दूसरा वहाँ आपको पता है लोन बड़े सब्सिडाइज मिलते हैं, ज़मीन उनको मुफ्त मिलती है, एनर्जी कॉस्ट उनकी कुछ नहीं है, निगलेजिबल है, वर्कर उनके, दूसरी उनकी मशीनरी ऑटोमेशन बहुत ज़्यादा बेताशा ऑटोमेशन है, क्योंकि स्टेट ने उनको प्रोवाइड किया हुआ है ऑटोमेशन के लिए, तो उनका इकोनॉमिक स्केल बड़ा डिफरेंट है। जब ये पाकिस्तान में आएंगे, 2 साल में आए, जो हम फेयरफुल हैं, तो पाकिस्तान से फार्मा इंडस्ट्री का मुझे डर है कि शायद वाइप ऑफ ना हो जाए। तो सर इसीलिए तो कहा है ना, खुद ही को कर बुलंद इतना कि खुदा खुद बंदे से पूछे बता तेरी रजा क्या है। ये जो इम्पेडिमेंट्स हैं और ये जो चीज़ें हैं जिसमें हमें अब देखना पड़ता है सरकार की तरफ से, अल्टीमेटली हमें सरकार की तरफ देखना पड़ता है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम तो देख रहे हैं वो हमें नहीं देख रहे, हम तो बोल रहे हैं वो हमारे सुन नहीं रहे। चले, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर कैसर वही साहब आपका, आप जब भी हमारे प्रोग्राम में तशरीफ लाते हैं और आप इतनी मज़ेदार और इतनी काम की बातें करते हैं कि हम भी सोचने पर मजबूर हो जाते हैं, क्योंकि हमारा ताल्लुक फार्मास्यूटिकल सेक्टर से नहीं है, लेकिन बातें से आपके हम जैसे लोगों को भी आपकी चीज़ फार्मास्यूटिकल सेक्टर के बारे में मालूम की आगही हो जाती है। नाज़रीन, आप सुन रहे थे बातचीत डॉक्टर कैसर वही की फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री इन पाकिस्तान के सिलसिले में। यहाँ हमारे प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ, इजाज़त चाहते हैं, अल्लाह हाफिज़।